Hello and welcome to Incredible Abhishek. So we are continuing our Polity lecture series, and this is the second class in our series. In the last class, we discussed about the basics of the constitution. We talked about constitutionalism. We discussed about the various sources from which our constitution has been taken from. And also we discussed certain salient features that our Indian constitution has. So that was just a background to basically start the course of polity. To understand the subject properly, we need some basics, and all those basics, most of the basics, were discussed in the last class. Remaining ones we'll be discussing in our due course. So today we are officially starting our polity curriculum, and the first chapter through which we start the polity generally is the preamble. This chapter is basically that particular chapter from which our constitution also starts. This is when you will open the real constitution, the first thing that you will find is the preamble. So on this note, let us start the preamble. So, before talking about preamble and before discussing the various dimensions related to it, ye janna bahut zaruri hai ki what is the need of having a preamble? What is the need of having a preamble? Like, what importance basically, the idea of having a preamble in the constitution was taken from the constitution of USA. The United States of America, the constitution of the America had a preamble. Interestingly, that preamble started with "We the people." And when we'll read our preamble, we'll also read this particular thing that our preamble starts with the same three letters, "We the people of India." So, after discussing the need of the preamble, we need to understand what are the various dimensions that are there. What are the various concepts that are there? What are some of the key arguments related to preamble and all these things? So let us go step by step, right? So when we are introducing the preamble, we talk that the origin of the preamble can be traced from the American Constitution, right? What is a preamble? Ek preamble hota kya hai? To bahut aasan se language mein agar hum samajhne ki koshish karein, to ek bahut छोटी सी चीज है. आप भी अगर कोई सी कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हो, आप जब भी कोई चीज जानने की कोशिश करते हो, किसी भी चीज की अंडरस्टैंडिंग आप लेते हो, तो सबसे पहली चीज जो आप करते हो वो करते हो कि आप उसके बारे में उसका क्रक्स जानना चाहते हो. अगर मैं आपको कोई बड़ा सा कंसेप्ट दूं, तो उसका बढ़िया स्ट्रैटेजी उस कंसेप्ट को समझने का क्या है कि पहले आप उसको एक लाइन में समझ लो. अगर आप उसको एक लाइन में समझ लोगे ना, तो आप उसको बहुत हद तक डिकोड कर पाओगे. तो प्रीएम्बल का पर्पस कुछ इसी तरीके का है. तो प्रीएम्बल बेसिकली एक प्रीफेस है, ये एक प्रील्यूड है कॉन्स्टिट्यूशन से पहले. कॉन्स्टिट्यूशन एक बड़ी सी डॉक्यूमेंट है. कॉन्स्टिट्यूशन में 20 तरह की बातें लिखी हुई है, लेकिन वो 20 तरह की बातें एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में पॉइंट कर रही हैं. उन सारी 20 तरह की बातों का मतलब या उनका इंटेंशन सिर्फ एक है, और वो एक चीज जो है वो प्रीएम्बल में दी गई है. और जब हम इस एक चीज को समझ लेते हैं, तो वो पूरे अलग अलग चीजों को समझने का कॉन्टेक्स्ट हमें मिल जाता है. तो इसलिए नीड है प्रीएम्बल होने का और प्रीएम्बल के बारे में पढ़ने का, राइट? तो
अब प्रियम्बल हमने समझ लिया कि प्रियम्बल एक प्रीफेस है। जब आप कॉन्स्टिट्यूशन की बुक को ओपन करोगे तो आपको फर्स्ट जो चीज मिलेगी वो मिलेगी प्रियम्बल। ठीक है, एक बहुत रिनाउंड एडवोकेट हुए, एक बहुत रिनाउंड सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हुए, नानी पालकीवाला। बहुत बहुत फेमस केसेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, कुछ कुछ आपने सुने होंगे उनमें से कुछ का नाम, जैसे कि एक है मिनेरवा मिल्स केस। उस मिनेरवा मिल्स केस में जो एडवोकेट थे वो नानी पालकीवाला सर थे। इन्होंने जब प्रियम्बल के बारे में बोला है कि प्रियम्बल इज द आइडेंटिटी कार्ड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। अब हम जनरली क्या करते हैं कि जो ऐसे फ्रेजेस होते हैं ना कि दिस इज कॉल्ड दिस, दिस इज कॉल्ड दैट, दिस इज कॉल्ड आइडेंटिटी कार्ड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो हम एक गलती करते हैं कि हम उसको रख लेते हैं कि हाँ आइडेंटिटी कार्ड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है इन भाई साहब ने बोला था। बट अगर आप समझो तो ये ऐसे ही नहीं कह देते हैं कोई सी भी चीज। आप सब जब स्कूल में थे अपने, तो आप लोगों को याद होगा कि हमारी आईडी कार्ड बनती थी स्कूल में, वो आइडेंटिटी कार्ड होती थी। उसके लिए बहुत स्कूल्स में फोटो सेशन होता था, फिर उसके बाद आपको अपने डिटेल्स देने होते थे और फिर उस डिटेल्स के बेसिस पे एक आईडी कार्ड बनता था। तो आइडेंटिटी है, प्रियम्बल एक कॉन्स्टिट्यूशन की आइडेंटिटी बताती है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात समझने वाली ये है कि आप अपनी एक चीज बताओ, पहले आपकी एक आइडेंटिटी होगी, उस आइडेंटिटी के बाद आपका आइडेंटिटी कार्ड बनेगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि पहले आइडेंटिटी आई या पहले आइडेंटिटी कार्ड आया, तो पहले तो आइडेंटिटी आई ना, तो इसीलिए इसको आइडेंटिटी कार्ड बोला गया है। क्यों बोला गया है? क्योंकि आइडेंटिटी तो कॉन्स्टिट्यूशन है, उस आइडेंटिटी के बेसिस पे एक आइडेंटिटी कार्ड बनाया गया है जिसको हम बोलते हैं प्रियम्बल। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आप नाम याद रख सकते हैं अगर याद रहे तो, कि इन्होंने बोली थी। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं तो हमने ये चीज देखा कि जो प्रियम्बल है उसको, इंडियन प्रियम्बल जो है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रियम्बल है उसको हमने यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। इसका जो सोर्स है वो यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन है। बट आप एक चीज समझिए, जो प्रियम्बल का कॉन्सेप्ट है, प्रियम्बल होने का कॉन्सेप्ट है, वो हमने यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। लेकिन उस प्रियम्बल के अंदर जो बातें लिखी हैं वो हमने लिया है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से। ये क्या बला है ये मैं बताता हूं। हमने जो प्रियम्बल को एज अ प्रियम्बल, एज अ कंसेप्ट लिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन से पहले एक प्रियम्बल होगा, वो कॉन्सेप्ट हमने यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। लेकिन जो प्रियम्बल में चीज लिखी होगी वो हमने लिया है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या है? ये एक डॉक्यूमेंट है जो 13 दिसंबर 1946 को, जब हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली शुरू हो रही थी, 2-4-5 दिन ही हुए थे, उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये एक डॉक्यूमेंट जो है सो फ्लोर पे, फ्लोर ऑफ द हाउस पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इंट्रोड्यूस करी थी, मूव करी थी। इसमें बहुत सी बातें लिखी थी कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होना चाहिए, जैसे कि था कि इसमें हमारे यहाँ लोगों को लिबर्टी होनी चाहिए, हमारे यहाँ जस्टिस होना चाहिए सोसाइटी में, हमारे यहाँ जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके लिए उनकी वेलफेयर होनी चाहिए, एंड एटसेट्रा एटसेट्रा। ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में आप हिस्ट्री में इस चीज़ को पढ़ेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री में। तो इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में जो आइडियल्स लिखे हुए थे, जिस तरीके से हमने मोटा मोटा उन्हीं आइडियल्स के बेसिस पे अपने कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है उसको डिजाइन किया है। ठीक है, तो अब एक बेसिक हमको इंट्रोडक्शन मिल गया कि प्रियम्बल का ओरिजिन कहां से हुआ, क्या होता है, मतलब क्यों इंपॉर्टेंस है और क्या सिग्निफिकेंस, ये मैंने एस्टैब्लिश कर दिया। अब हम समझते हैं कि इंडिया का प्रियम्बल दिखता कैसा है।
तो पहले मैं आपको अगले साइड में इंडिया का प्रियम्बल दिखा देता हूं। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है, ये हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है। अब इसमें मैं इसको वैसे तो मैं रेकमेंड करूंगा कि जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली आप गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आप एक इंडियन हैं, तो मैं ये रेकमेंड करूंगा कि एग्जाम में आए एग्जाम में ना आए, बट आपको प्रियम्बल जो है सो वर्बाटिम याद होनी चाहिए। ये एक शायद इनलाइटेंड एस्पिरेंट को करना चाहिए याद, बाकी आपकी मर्जी। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का प्रियम्बल है वो ऐसा दिखता है। इसमें क्या लिखा है, वी द पीपल ऑफ इंडिया, मैं यहां पे अभी वन लिख रहा हूं, मैं बताऊंगा क्यों। वी द पीपल ऑफ इंडिया हैविंग सॉलेमनली रिजॉल्व टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया इन टू अ, यहां मैं टू लिख रहा हूं, सॉवरन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक एंड टू सिक्योर टू ऑल इट्स सिटीजन्स, यहां पे मैं थ्री लिख रहा हूं, जस्टिस लिबर्टी इक्वालिटी फ्रेटर्निटी, अलग अलग तरीके की जस्टिस, जैसे सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल, लिबर्टी भी अलग अलग तरीके की, थॉट्स एक्सप्रेशन बिलीफ फेथ वर्शिप, इक्वालिटी ऑफ स्टेटस अपॉर्चुनिटी, प्रमोट अमंग देम ऑल फ्रेटर्निटी, जिससे यूनिट डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल मेंटेन हो और इंटेग्रिटी एंड यूनिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ नेशन एंड। अब मैं लिख रहा हूं फोर्थ, इन आवर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दिस 26th day of November 1949 डू हेयर बाई अडॉप्ट इनैक्ट एंड गिव टू आवर सेल्व दिस कॉन्स्टिट्यूशन। ये 1, 2, 3, 4 क्या है बताऊंगा। पहले तो आप एक बात बताओ कि जब आप इस कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ रहे हो, इसका टेक्स्ट आप रीड कर रहे हो, तो आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि ये पीपल ने लिखा है, वी द पीपल ऑफ इंडिया, और पीपल ने ये कॉन्स्टिट्यूशन अपने आप को दिया है। यानी इस कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी लिखा है उसका सोर्स पीपल है, और ये कॉन्स्टिट्यूशन किसके लिए है, उन्हीं लोगों के लिए है। यही तो बेसिक फाउंडेशन है ना डेमोक्रेसी का, यही तो वो फेमस डेफिनेशन जो हमने सबने बचपन में रटी थी डेमोक्रेसी की, ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल। हमारे यहां डेमोक्रेसी कौन इंश्योर कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन, एंड कॉन्स्टिट्यूशन इज ऑफ द पीपल फॉर द पीपल एंड बाय द पीपल, राइट। अब हम बात करते हैं ये 1, 2, 3, 4 क्या है। तो 1, 2, 3, 4 ये है कि ये रहा, हमारे प्रियम्बल में चार इंग्रेडिएंट्स हैं। द फर्स्ट इंग्रेडिएंट इज कि हमारे प्रियम्बल का सोर्स ऑफ अथॉरिटी क्या है, कौन इस प्रियम्बल में अथॉरिटेटिवली बात कर रहा है, कौन इस प्रियम्बल, ये प्रियम्बल कहां से आ रहा है। तो वहां पे हमने लिखा था वन, कहां से आ रहा है, वी द पीपल से, यानी लोगों से। दूसरा हमने लिखा था कि प्रियम्बल ये बता रहा है कि इंडिया कैसा होगा, इंडियन स्टेट कैसा होगा। कल हमने स्टेट के बारे में बात कर ली है स्टार्टिंग में कि इंडियन स्टेट, तो इंडियन स्टेट कैसा होगा, तो वो भी प्रियम्बल बता रहा है जहां हमने टू लिखा है, सॉवरेन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, इन सबके क्या मतलब है अभी हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन ये हो गया हमारा कि ये ऐसा हमारा इंडिया होगा। तीसरी चीज बताई जा रही है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन के ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे। ऑब्जेक्टिव्स मतलब कि ये कॉन्स्टिट्यूशन आखिर में करना क्या चाह रहा है, तो वो क्या करना चाह रहा है, जस्टिस मेंटेन करना चाह रहा है, लिबर्टी लाना चाह रहा है, इक्वालिटी लाना चाह रहा है, फ्रेटर्निटी लाना चाह रहा है। और फिर चौथा कंपोनेंट आता है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से डेट को ये कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया था। तो याद रखना है, एक बहुत क्लीशेड एमसीक्यू है कि जिस दिन ये अडॉप्ट हुआ है वो डेट है 26th November 1949, इट इज नॉट 26th January, इट इज नॉट 26th Jan, इट इज नॉट 26th Jan, इट इज 26th November। आप मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ के आप मुझे बताएंगे कि ये क्यों 26th November 1949 को हमने इसको नहीं लागू किया, और 26th January को जिस दिन हम रिपब्लिक डे मनाते हैं उस दिन ही क्यों किया, ये आप मुझे मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ के बताएंगे खुद से, ठीक है। तो ये चार हमारे प्रियम्बल के इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमने देख लिया, ठीक है। आगे बढ़े, अब एक एक चीजों की बात करते हैं। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट क्या था हमारा, वी द पीपल ऑफ इंडिया,
जो हमारा क्या था, सोर्स ऑफ अथॉरिटी। अब बात समझिए, सबसे बड़ी बात यह है कि हमने कल एक कॉन्सेप्ट की बात करी थी, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। उस कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म में हमने कुछ उसके एलिमेंट्स देखे थे। उस एलिमेंट में सबसे पहला ही एलिमेंट शायद था पॉपुलर सॉवरेनिटी। मैंने बताया था कि पॉपुलर वर्ड कहीं भी हो तो इसका मतलब होता है पीपल। और सॉवरेनिटी की भी हमने कल ब्रीफली चर्चा करी थी कि सॉवरेनिटी का मतलब होता है एक तरीके से इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग। तो पीपल के पास इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग है, उसको बोलते हैं पॉपुलर सॉवरेनिटी, यानी लोगों की चलती है। तो ये जो वी द पीपल ऑफ इंडिया है ना, ये असल में यही बात बताता है कि इंडिया में पॉपुलर सॉवरेनिटी है, यानी इंडिया में लोगों की सॉवरेनिटी है। सॉवरेनिटी को हिंदी में कहते हैं संप्रभुता। तो लोग हैं जो यहां पे अपनी डिसीजन मेकिंग अपनी मर्जी से करेंगे, और ये लोग अपनी डिसीजन मेकिंग जो अपनी मर्जी से कर रहे हैं, वही तो इस देश में कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को इंश्योर करा रहा है। अगर हमने कल जैसे एग्जांपल की बात करी थी तालिबान रूल्ड अफगानिस्तान में, तो वहां पे पॉपुलर सॉवरेनिटी नहीं है। वहां पे कहीं भी ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा कि वी द पीपल ऑफ अफगानिस्तान, नहीं लिखा। तो वहां पे पॉपुलर सॉवरेनिटी नहीं है, इसी वजह से कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म भी नहीं है। गवर्नमेंट पे कोई चेक ही नहीं है, गवर्नमेंट लिमिटेड नहीं है। तो पहली बात कि जो सोर्स है, जो सोर्स ऑफ अथॉरिटी है, वो क्या दर्शाता है कि इंडिया में पॉपुलर सॉवरेनिटी है। करेक्ट, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब सेकेंड क्या था हमारा कि इंडियन नेचर, इंडियन स्टेट का नेचर कैसा है। तो उसमें हमने पांच चीजें देखी। ये पांच चीजें उसी सीक्वेंस में आपको याद होनी चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूं, प्रीएम्बल याद कर लो, प्रीएम्बल याद होना चाहिए, उसी सीक्वेंस में याद होना चाहिए। नॉट अबाउट एमसीक्यू, एमसीक्यू के लिए नहीं, आंसर्स लिखने के लिए नहीं, इंटरव्यू के लिए नहीं। ये उससे बियॉन्ड आपकी एक मोरालिटी है। किस चीज की मोरालिटी है? एक एस्पिरेंट्स की मोरालिटी है कि आपको प्रीएम्बल याद होना चाहिए। खैर, तो अब हम सबसे पहले वाली चीज की बात करते हैं, जो क्या है, जो है सॉवरेनिटी। हमारे उस नेचर ऑफ इंडियन स्टेट में सबसे पहले ये लिखा था ना कि वी द पीपल ऑफ इंडिया हैविंग सॉलेमली रिजॉल्व टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया इनटू अ सॉवरेन, देन सोशलिस्ट, देन सेक्युलर, देन डेमोक्रेटिक, देन रिपब्लिक। तो इसी सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे भी। तो सॉवरेन की बात क्या होती है, अब एक बात समझो। सॉवरेन हमने कल बेसिक बेसिक डिस्कस किया था अलग अलग जगह पे, आज भी थोड़ा सा हमने किया। सॉवरेन का मतलब होता है कि आप किसी और पे डिपेंडेंट नहीं हो, आप किसी और पे रिलाइड नहीं हो। किस चीज के लिए? डिसीजन मेकिंग के लिए। डिसीजन मेकिंग जो है वो आपकी ओन है, ये हमने कल बात करी थी, और यही मतलब होता है सॉवरेन होने का। अब आपको मैं एक बात बताता हूं, इंडिया में, इंडियन प्रीएम्बल में हमने इसको सबसे पहले क्यों रखा, या फिर हम इसको इतना इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हैं। तो सबसे पहली बात कि ऑलमोस्ट 1764 के बाद से, ऐसे तो एक डेट बताना मुश्किल है, बट फिर भी कहते हैं कि जिस दिन, जिस समय बैटल ऑफ बक्सर हुआ था, हिस्ट्री में आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे, तो 1764 से लेकर के 1947 तक, या फिर 1950 तक रादर, इंडिया जो था वो ब्रिटिश हुकूमत के अंदर था। तो इस बीच में हम इतनी सारी स्टोरीज सुनते हैं बचपन से कि अंग्रेजों ने ये किया, अंग्रेजों ने वो किया, इनको मारा, उनको मारा, ऐसे इनजस्टिस किया। ये सारी चीज अंग्रेज इसलिए कर पा रहे थे क्योंकि इंडिया एक सॉवरेन स्टेट नहीं था। अगर इंडिया एक सॉवरेन स्टेट होता तो हमारी डिसीजन मेकिंग हमारी होती। हाँ, आपने सुना होगा कि उन्होंने रोलेट एक्ट बनाया था एक, जिसके अगेंस्ट में जलियांवाला बाग में प्रोटेस्ट हो रहा था,
और जिस प्रोटेस्ट पे काउंटर फायर किया था जनरल डायर ने, और हजारों लोगों की मौत हुई थी, इनोसेंट पीपल। तो ये रोलेट एक्ट बनाने की इजाजत कौन देता है ब्रिटिशर्स को? यही कंसेप्ट ऑफ सॉवरेनिटी। आज के दिन में इंडिया में रूल्स क्लॉज कौन बनाता है? तो पार्लियामेंट बनाती है, या स्टेट में है तो स्टेट लेजिस्लेचर बनाती है। ये किसने बताया? ये कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया। कॉन्स्टिट्यूशन ने ये बता के क्या बताया कि इंडिया अब एक सॉवरेन कंट्री है, वो ब्रिटिश पे, यूएन के बेसिस पे, यूएस के बेसिस पे, रशिया के बेसिस पे कोई डिसीजन, कोई लॉ नहीं बनाएगा, वो अपने कॉन्स्टिट्यूशन, अपने लोगों के बेसिस पे बनाएगा अपने तरीके से। तो ये है इंपॉर्टेंस सॉवरेनिटी का। तो आप एक तरीके से समझो कि हमारा जो नेशनल मूवमेंट था, जो इंडियन नेशनल मूवमेंट था इतने दिनों का, अंग्रेजों के अगेंस्ट जो लड़ाई थी, वो पूरी लड़ाई इंडिया को सॉवरेन बनाने की लड़ाई थी। तो वही बात यहां लिखी है कि इंडिया एक डिपेंडेंसी या फिर एक डोमिनियन नहीं है किसी का भी। 1950 तक हम ब्रिटिश के डोमिनियन थे, बट जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ हम सॉवरेन हो गए, और उसी दिन ये प्रीएम्बल में भी लिख दिया गया कि वी आर सॉवरेन। यानी इंडिया के ऊपर, इंडियन स्टेट के ऊपर कोई और अथॉरिटी नहीं है, और वो फ्री है अपने अफेयर्स कंडक्ट करने में। ठीक है, बहुत बार उसके कुछ दिन के बाद हुआ ऐसा कि यूनाइटेड नेशन 1945 के आसपास यूनाइटेड नेशन बना, 1945 के बाद बना, इंडिया आजाद हुआ, और उसके बाद इंडिया ने यूएन, ऑफ कोर्स यूएन का मेंबर है इंडिया, यूएन का मेंबर बना। तो उस टाइम, और दूसरा एक और कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस है, एक और ग्रुप है, इस ग्रुप में वो कंट्रीज हैं जहां पे अंग्रेजों की हुकूमत थी, जहां पे ब्रिटिशर्स थे। तो ब्रिटिशर्स की जो भी कॉलोनी थी उन्होंने बाद में एक ग्रुप बनाया कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन, पहले से ही बना हुआ था, बट ये इंडिया ने अपनी मेंबरशिप इसमें रिन्यू कर दी जब हमने, हमें आजादी मिली, जब हम अपने अफेयर्स खुद कंडक्ट कर रहे थे तब हमने इसमें रिन्यू कर दिया। तो कुछ डाउट्स आए कि क्या ये एक्टिविटी जो है ये किसी किसी तरीके से इंडिया की सॉवरेनिटी को खराब करती है, कि भाई आप तो कह रहे हो कि आप कॉमनवेल्थ में हो तो आप कॉमनवेल्थ के रूल्स के हिसाब से चलोगे, आप यूएन के रूल्स के हिसाब से चलोगे। तो ऐसा कहीं से भी नहीं है। सॉवरेनिटी का मतलब ये नहीं होता है कि आप कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन ही ना करो। आप यूएनओ ज्वाइन करते हो तो उसमें आपका भी तो फायदा है। और जहां तक रही बात सॉवरेनिटी की, तो यूएनओ आपको ये नहीं बोलता कि आप ये करो आप ये ना करो, वो तो आप अपनी मर्जी से ही करते हो, आपका एक से है। ये तो जस्ट यूएन एक जस्ट अलग अलग सॉवरेन कंट्रीज का एक ग्रुप है जो एक साथ मिलके उन इश्यूज पे काम करता है जो कि एक से ज्यादा स्टेट को अफेक्ट करते हैं। सिमिलरली कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन एक ग्रुप था उस टाइम की लीडरशिप को लगा, या अभी भी की, अभी भी हम कॉमनवेल्थ में हैं। आप कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं, आपने नाम सुना होगा, तो इसमें कुछ सॉवरेनिटी से रिलेटेड है ही नहीं। और अगर कुछ होता है जिसमें वो डिसीजन देते हैं तो हम, ऐसा नहीं है कि हम निकल नहीं सकते कॉमनवेल्थ से, हम आज जितने आसानी से हम उसके मेंबर बने हैं उतने ही आसानी से हम उसके मेंबर नहीं भी रह सकते हैं। हम आज सोचेंगे हम नहीं रहेंगे कल मेंबर उसके, लेकिन क्या जब अंग्रेज रोलेट एक्ट बना रहे थे तो आपके पास ये अथॉरिटी थी कि आप इस एक्ट को छोड़ के भाग जाओ? नहीं थी, क्योंकि आप उस टाइम सॉवरेन नहीं थे। आप अभी सॉवरेन हो, तो सॉवरेन अगर आप किसी ग्रुप को छोड़ने के लिए हो तो आप उसी तरीके से सॉवरेन किसी ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए भी तो हो। तो ये एक एस्पेक्ट है, ये एक आर्ग्यूमेंट आता है जब हम सॉवरेनिटी की बात करते हैं। अगला एक बहुत क्रिटिकल पॉइंट है, एक सेकेंड, एक क्रिटिकल पॉइंट ये है कि हमने बात करी वी द पीपल की, है ना, हमने वी द पीपल की बात करी थी। जब हम वी द पीपल की बात कर रहे थे तो हमने क्या बोला कि वी द पीपल, ये एक तरीके से सॉवरेनिटी किसको दे देता है? पॉपुलर सॉवरेनिटी, ये किसको दे देता है सॉवरेनिटी? पीपल को। तो इंडिया में जो सॉवरेनिटी है, या इंडियन के, इंडियन स्टेट के पास जो सॉवरेनिटी है, उसको हम इस तरीके से दिखाते हैं कि जो लीगल सॉवरेनिटी है वो है लोगों के पास। लीगल सॉवरेनिटी मतलब लॉ वाली सॉवरेनिटी, लॉ बोले तो
कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, ये पीपल के पास। लेकिन सिंस लोगों की अगर सॉवरेनिटी होगी और लोगों के पास रियल में पॉलिटिकल सॉवरेनिटी आ जाएगी, तब तो कुछ मैनेज ही नहीं हो पाएगा, बिकॉज वी आर 1.4 बिलियन अप्रोक्स। तो ये 1.4 बिलियन सॉवरेन माइंड्स एंड ब्रेन्स कैन नॉट वर्क टुगेदर, राइट? तो इसीलिए हम बोलते हैं कि हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल सॉवरेनिटी है वो यूनियन एंड स्टेट्स के पास है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट के पास है। एक आर्ग्यूमेंट ये भी आता है कि ये जो सॉवरेनिटी है जो यूनियन एंड स्टेट के पास है, ये इक्वल सॉवरेनिटी नहीं है। कहने का मतलब क्या हुआ कि यूनियन के पास स्टेट से ज्यादा सॉवरेनिटी है। ये एक डिस्कशन का पॉइंट है जब हम फेडरलिज्म पढ़ेंगे। तो इसी वजह से मैंने कल बोला था कि हमने कनाडा से बोरो किया है क्या ऐसा फेडरलिज्म जहां यूनियन ज्यादा स्ट्रांग होता है स्टेट से, यूनियन के पास ज्यादा सॉवरेनिटी होती है स्टेट से। तो खैर, तो एक याद रखने की बात यह है कि हमारे यहाँ जो लीगल सॉवरेनिटी है वो लोगों के पास है और पॉलिटिकल सॉवरेनिटी गवर्नमेंट्स के पास है, यूनियन एंड स्टेट गवर्नमेंट के पास, जिसमें यूनियन के पास ज्यादा है स्टेट से। करेक्ट। अब हम सॉवरेनिटी समझ गए, अब आगे बढ़ते हैं। अगला डायमेंशन हमारा आता है सोशलिज्म का, सॉवरेन एंड सोशलिस्ट। सोशलिज्म जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, यानी 1946 से 1949 के बीच में, इस बीच में कम्युनिज्म नाम का वर्ड और कम्युनिज्म नाम की आइडियोलॉजी सबसे ज्यादा ग्रोइंग आइडियोलॉजी थी। क्यों ग्रोइंग थी? क्योंकि ये उस टाइम के एक सुपर पावर की आइडियोलॉजी होती थी, जिस सुपर पावर का नाम था यूएसएसआर, हिंदी में जिसको सोवियत संघ कहते हैं, जो आज के दिन में रशिया है। तो कम्युनिज्म जो है वो एक ऐसा कंसेप्ट है, जो एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो ये बोलता है कि जितने भी रिसोर्सेज हैं एक स्टेट में, रिसोर्सेज बोले तो माइंस, लैंड, कैपिटल भी, ये सारे जो रिसोर्सेज हैं, ये सारे रिसोर्सेज स्टेट के हैं, सरकार का सब कुछ है। और ये मैं बहुत बहुत बेसिक, बहुत ग्राउंड लेवल पे आपको कम्युनिज्म बता रहा हूं। कम्युनिज्म बहुत बड़ी आइडियोलॉजी है पॉलिटिकल साइंस में, मैं बस सोशलिज्म मुझे प्रियम्बल में बताना है, उसके कॉन्टेक्स्ट से बता रहा हूं बस। तो ये जो रिसोर्सेज हैं ये सारे स्टेट के हैं, और स्टेट अपनी मर्जी से ये अलग अलग लोगों को ये रिसोर्सेज डिस्ट्रीब्यूट करती है। अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल स्टेट के पास 1,00,000 रुपए हैं और उस कंट्री में 10,000 लोग हैं, है ना, तो ये स्टेट एक तरीके से हमने सोच लिया कि ये स्टेट ने जो है सो सबको अलग अलग ये 1,00,000 रुपए में से सबको 10,000 को इक्वली डिवाइड कर दिया, अनइक्वली डिवाइड कर दिया, जैसे भी किया। वैसे कम्युनिज्म बोलता है कि इक्वल डिवीजन होना चाहिए सब में, ठीक है, तो सबको यहां 10,000 को सबको 10 रुपए दे दिए, 1,00,000 रुपए सब में बट गए बराबर से। तो ये कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी है जो इस समय बहुत पॉपुलर थी। ऑल्दो इसके पॉपुलर होने के बावजूद हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ये वर्ड नहीं लिखा हुआ था। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है, यानी प्रीएम्बल में लिखा गया है, 42nd अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1976। इसी अमेंडमेंट को बोलते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि इसमें बहुत सारे चेंज हुए थे। शायद ऐसा पॉलिटी में कोई चैप्टर हम नहीं पढ़ेंगे जिसमें हम 42nd अमेंडमेंट एक्ट की बात नहीं करेंगे। तो ये इतना बड़ा अमेंडमेंट था। सोशलिस्ट वर्ड ऐड हमने जब करा तो उससे हुआ क्या? क्या हम इंडिया जो है वो एक नॉन सोशलिस्ट से सोशलिस्ट बन गया? क्या ऐसा हुआ? बिल्कुल नहीं। इंडिया पहले से ही सोशलिस्ट था। ये तो इसको ऐड करने से बस एक ही बात हुई कि जो पहले इम्प्लिसिट थी, मतलब जो हम बात पहले खुल के नहीं कह रहे थे लेकिन खुल के नहीं कह रहे थे, वो अब एक्सप्लिसिट हो गई है। बात इतनी ही हुई है।
तो ये हमने ऐड कर लिया। इसके ऐड करने के क्या रीजंस थे क्या नहीं थे, ये एक दूसरा डिबेट है। ये बहुत पॉलिटिकल कारण था क्योंकि इस टाइम पे इमरजेंसी लागू थी देश में, तो बहुत लोग इसको सही बताएंगे गलत बताएंगे, उस डिबेट में हमें नहीं जाना। बट हमें याद रखना है कि ये 42nd अमेंडमेंट से हुआ था और हम पहले से ही सोशलिस्ट थे। अब हुआ क्या कि एक और मैं आपको छोटी सी जस्ट फॉर योर इंटरेस्ट मैं एक चीज बता देता हूँ कि सोशलिज्म हमने ऐड तो कर दिया प्रीएम्बल में लेकिन उसको डिफाइन तो किया नहीं। तो अलग अब डिफाइन आप नहीं करोगे तो लोग मीनिंग निकालेंगे, अपनी मर्जी से निकालेंगे, ऑफ कोर्स समझेंगे इंटरप्रेट करेंगे। तो ये एक तरीके से ना अनडिफाइंड है अभी भी कॉन्स्टिट्यूशन में कि सोशलिज्म होता क्या है। लेकिन एक बस आपके इंटरेस्ट के लिए छोटी सी स्टोरी बता देता हूं। 1978 में इंडिया में जनता पार्टी की सरकार थी जिसके प्राइम मिनिस्टर थे श्री मोरारजी देसाई जी। जब मोरारजी देसाई जी प्राइम मिनिस्टर थे तो उन्होंने एक अमेंडमेंट किया, 45th अमेंडमेंट बोलते हैं इसको, ये याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। 45th अमेंडमेंट में उन्होंने ट्राई किया कि मैं सोशलिज्म को डिफाइन करूं और उन्होंने डिफाइन भी किया कि सोशलिज्म जो है वो हर तरीके के एक्सप्लॉयटेशन से छुटकारा है। लेकिन ये डेफिनेशन राज्यसभा जो उस साल उस टाइम की थी उसको बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं था। तो अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला कि इतना ऑपोजिशन हो रहा है और मेरी गवर्नमेंट भी कोएलिशन की है, तो मैं एक सोशलिज्म को डिफाइन करते करते अगर मेरी सरकार चली गई तो फिर क्या फायदा। तो इन्होंने इस डेफिनेशन को ही वापस ले लिया। तो एक बार ट्राई हुआ बट अल्टीमेटली सोशलिज्म वर्ड जो है सो इंडिया में अनडिफाइंड ही रहा, ठीक है। लेकिन 1976 में सोशलिज्म ऐड हुआ, 1950 से हम सोशलिस्ट हैं। तो आज तक में हमने इंटरप्रेट करके सोशलिज्म क्या है ये तो बना ही लिया होगा ना। तो हमारा सोशलिज्म है जिसको हम बोलते हैं डेमोक्रेटिक सोशलिज्म। ये कहीं से भी ये वाला सोशलिज्म नहीं है, लेट मी चेंज द कलर, ये वाला सोशलिज्म हमारा सोशलिज्म बिल्कुल भी नहीं है कि सारे रिसोर्सेज स्टेट के होंगे और स्टेट अपनी मर्जी से लोगों को देगा, बिल्कुल भी नहीं है। ये एक तरीके से मार्क्सिस्ट सोशलिज्म है, ये हमारा सोशलिज्म नहीं है। हमारा है डेमोक्रेटिक सोशलिज्म। डेमोक्रेटिक सोशलिज्म ये कहता है कि लोगों के पास, लोगों के बीच इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए। लोगों लोग जो हैं वो पॉवर्टी में नहीं रहने चाहिए, लोग जो हैं वो डिजीज्ड नहीं रहने चाहिए। ये इस तरीके की सोशल बातों बात करता है, ये डेमोक्रेटिक सोशलिज्म की बात करता है। और जहां तक बात है देश के रिसोर्सेज की, तो ये कहता है कि रिसोर्सेज जो हैं उन पे तो दोनों का हक है, प्राइवेट भी और पब्लिक भी यानी गवर्नमेंट भी। इस तरीके के मॉडल को बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी मॉडल, जहां पे ये दोनों सेक्टर एग्जिस्ट करते हैं, प्राइवेट एंड पब्लिक, ना तो प्राइवेट सारा हो ना पब्लिक का सारा हो, मिक्स्ड हो सबका। इसको बोलते हैं डेमोक्रेटिक सोशलिज्म। तो इंडिया में क्या है, डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है, कम्युनिस्टिक सोशलिज्म नहीं है। ये जो सोशलिज्म है ना ये बहुत ज्यादा गांधीयन अप्रोच से मैच खाता है, गांधी जी का भी यही पर्सपेक्टिव था। तो इसीलिए इंडियन सोशलिज्म के जगह कहीं भी आपको लिखा मिले डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, गांधीयन सोशलिज्म, तो आप समझना कि हाँ ये बात एक ही चीज की हो रही है। तो ये है बात बेसिकली सोशलिज्म की, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले डायरेक्टिव पे। अगला डायरेक्टिव है हमारा, अगला जो नेचर ऑफ स्टेट है वो है सेक्युलरिज्म। ये सबसे ज्यादा मैं बोलूंगा मिस अंडर स्टूड, ओवर अंडरस्टूड टॉपिक है, ये दोनों हैं। लोग इसको मिसअंडरस्टैंड भी करते हैं, लोग इसको ओवर अंडरस्टैंड भी करते हैं। हम इसको बस अपने एग्जाम पर्पस से समझ लेंगे और अपना काम निकालेंगे, ठीक है। सेक्युलरिज्म का मतलब क्या होता है, कल लास्ट वाली क्लास लेक्चर में भी हमने यही डिस्कस किया था कि सेक्युलरिज्म का मतलब होता है कि रिलीजन
और स्टेट, ये दोनों सेपरेट है, ठीक है। हम वेन डायग्राम बनाते हैं तो ये रिलीजन है और ये स्टेट है। ये होता है सेक्युलरिज्म एज अ कंसेप्ट। लेकिन जो इंडिया में जो सेक्युलरिज्म है, जिस सेक्युलरिज्म की बात हमारी प्रियम्बल करता है, वो ये सेक्युलरिज्म नहीं है। वो सेक्युलरिज्म को हम बोलते हैं पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म। ये पॉजिटिव सेक्युलरिज्म ये बताता है कि हमारे यहां इट इज नॉट दैट कि रिलीजन और स्टेट अलग अलग है। स्टेट ये बोलता नहीं है हमारे यहां कि भाई रिलीजन तुम अपना देखो। रिलीजन भी ये नहीं बोलता कि भाई हमें मतलब नहीं है स्टेट से। नहीं, हमारे यहां जो सेक्युलरिज्म है, सिंस हम एक डाइवर्स कंट्री हैं, तो हमारे यहां जो कंसेप्ट है वो ये बोलता है दैट वी हैव इक्वल रिस्पेक्ट फॉर ऑल रिलीजन। हमारा सेक्युलरिज्म ये है। हम ये कहते हैं कि हमारा स्टेट कभी भी किसी दो रिलीजन के बीच में डिफरेंस नहीं करेगा। हम सबको इक्वल स्पेस पे रखते हैं। अगर ये, जैसे कि अब मैं एग्जांपल एनालॉजी देके बताऊं, तो यूएसए है, ये एक एब्सोल्यूट सेक्युलर कंट्री है। तो यूएसए इस ब्लॉक में है और यूएसए का रिलीजन इस ब्लॉक में है, ये दोनों आपस में नहीं जुड़े हुए हैं। लेकिन दूसरे तरफ पे इंडिया में क्या है कि ये सारे एक ब्लॉक के हिस्से हैं, ये बीच में इंडियन स्टेट है, और ये सारे जो अलग अलग रिलीजन है, ये दोनों स्टेट से उतने ही दूर हैं, और या तो आप कह सकते हो उतने ही नजदीक हैं। इन दोनों में से कोई सा भी रिलीजन, इन चारों पांचों में से कोई सा रिलीजन ना तो स्टेट के करीब है ना तो स्टेट के दूर है। स्टेट इन सारे रिलीजन को इक्वली ट्रीट करती है। ये है इंडियन सेक्युलरिज्म का। और इंडियन सेक्युलरिज्म क्या, गांधी जी कहते थे सर्वधर्म संभव। क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब ये होता है कि जितने भी रिलीजन हैं, अल्टीमेटली ये अलग अलग लैंग्वेजेस में अलग अलग तरीके से सेम डेस्टिनेशन की तरफ पॉइंट करते हैं। तो अल्टीमेट एम तो ये सारा रिलीजन का सेम है ना, तो हम क्यों इनको अलग करें? तो हम तो सर्वधर्म संभव वाले लोग हैं, तो इसलिए हमारा सेक्युलरिज्म ये वेस्टर्न सेक्युलरिज्म से अलग है। तो ये है कॉन्सेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म। इसके बारे में यही बात है कि ये भी 42nd अमेंडमेंट एक्ट से ही ऐड हुआ था। मैंने बोला ये अमेंडमेंट बार बार आएगा, ये 42nd अमेंडमेंट एक्ट से ही ऐड हुआ था। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेम वही काम जो सोशलिज्म के साथ हुआ, ये भी पहले से इम्प्लिसिट था हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन में। आर्टिकल 25 से 28 जब हम फंडामेंटल राइट्स पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे इनके बारे में। ये रिलीजियस राइट्स हैं जो लोगों को दिए गए हैं। अगर वो रिलीजियस राइट्स हैं और इन चारों का जो मतलब है वो हमें इशारा करता है कि हम एक सेक्युलर कंट्री हैं, तो जो चीज पहले इम्प्लिसिट थी वो अब एक्सप्लिसिट हो गई है। बस यही हुआ है इसको ऐड करने से। तो हम एक सेक्युलर कंट्री पहले भी थे और हम अभी भी हैं। हमारे यहाँ पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ सेक्युलरिज्म है। 42nd अमेंडमेंट एक्ट में इसे हमने ऐड किया, लेकिन एक और आपको वही कुछ एडिशनल पॉइंट मैं बताता रहता हूं, तो वही बता रहा हूं। केटी शाह, प्रोफेसर केटी शाह जी, ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के एक मेंबर थे। इन्होंने जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन बना रही थी, उसी टाइम इन्होंने 2 बार अटेम्प्ट किया था कि सेक्युलर वर्ड जो है वो प्रियम्बल में आ जाए। जो 42nd अमेंडमेंट एक्ट ने किया, उसका अटेम्प्ट केटी शाह सर जी ने उस टाइम किया था जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, लेकिन ये बार बार नहीं करवा पा रहे थे, बिकॉज इसमें मेन डिसएग्रीमेंट था डॉक्टर अंबेडकर जी का, ठीक है। डॉक्टर अंबेडकर जी ये कहते थे कि कॉन्स्टिट्यूशन में तो सेक्युलरिज्म इंप्लिसिट है ना, तो क्यों देने का मतलब है ये वर्ड? ये वर्ड सुपरफ्लूअस हो जाएगा, तो इसलिए नहीं देते। तो एक ये आप ऐसे ही ध्यान रखना कि केटी शाह, प्रोफेसर केटी शाह जी, इन्होंने ट्राई किया था ये करने का, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अगले डायरेक्टिव पे। ये सेक्युलरिज्म हो गया। अब हमारा डेमोक्रेटिक, सबसे ज्यादा फेमिलियर वर्ड आप लोगों का, और कुछ आता हो नहीं आता हो ये पता है कि डेमोक्रेसी क्या होती है, तो बिल्कुल जो पता है वही होती है डेमोक्रेसी, कुछ इसमें नई बात नहीं है। डेमोक्रेसी किस डॉक्ट्रिन पे बनी हुई है? पॉपुलर सॉवरेनिटी पे। हमने बात करी थी कि जब लोगों के पास पावर होगी तो लोग जो हैं सो उस देश में कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होगा, और वही कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है सो डेमोक्रेसी को जन्म देता है।
तो पॉपुलर सॉवरेनिटी के बेसिस पे ये बेस्ड है डॉक्ट्रिन। हमारे यहाँ जो डेमोक्रेसी है उसको हम बोलते हैं रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। आप जानते होंगे कि हमारे यहाँ रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, मतलब मैं आप हमारे जैसे जो भी 18+ ईयर्स के लोग हैं हम सारे वोट करते हैं। और हमारे यहाँ का अगर पार्लियामेंट की बात है तो एक एमपी हमारा हमारे को रिप्रेजेंट करता है पार्लियामेंट में जाके। तो इसी वजह से रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, क्योंकि हम बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, हम सारे अगर पार्टिसिपेट करें तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो इसलिए हमारे यहाँ रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। ये डिटेल में हम पढ़ेंगे प्रेसिडेंशियल एंड पार्लियामेंट्री क्या होता है, बट पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी कल भी मैंने बताया था उसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल टू द लेजिस्लेचर। कि जो एग्जीक्यूटिव है यानी जो पीएम सीएम स्टेट में, यहाँ पे मिनिस्टर्स, यहाँ पे मिनिस्टर्स, ये सारे आर अकाउंटेबल टू हुम, टू द पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर। क्यों है इनके लिए अकाउंटेबल? क्योंकि इस पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर में वो लोग बैठते हैं जिनको, जो किनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पीपल को। तो देश में पॉपुलर सॉवरेनिटी है ना, तो ये एग्जीक्यूटिव, ये पीएम और मिनिस्टर जिनके पास सारी पावर्स हैं, ये अपने पावर का यूज कैसे कर रहे हैं ये बताते हैं। इनको इनकी जवाबदेही है पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर में कि आप अपने पावर को कैसे यूज कर रहे हो। क्यों इनके इनकी जवाबदेही यहाँ पे है पार्लियामेंट में? क्योंकि पार्लियामेंट में ऐसे लोग होते हैं जो लोगों का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली किसके पास पावर है? पीपल के पास। तो यही एक पूरा कंसेप्ट है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी का। इंडिया में किस जगह पे दिखता है डेमोक्रेसी? यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, कल हमने बात करी है। 18+ के आप हो, आप कोई से भी रेस, रिलीजन, कास्ट, सेक्स, क्रीड से बिलोंग करते हो, आप वोट देने के लिए एलिजिबल हो। हर 5 साल पे इलेक्शन होते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इलेक्शन कंडक्ट कराती है, प्रेसिडेंट के, वाइस प्रेसिडेंट के, लोकसभा के एंड स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के। सिमिलरली हमारे यहाँ रूल ऑफ लॉ है, कानून का रूल है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी है, कल भी बात करी थी, ये सब सेम चीजें हैं। एब्सेंस ऑफ डिस्क्रिमिनेशन ऑन सर्टेन ग्राउंड्स आर द मैनिफेस्टेशन ऑफ द डेमोक्रेटिक कैरेक्टर ऑफ इंडियन पॉलिटी। ठीक है, अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, डॉक्टर अंबेडकर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फाउंडिंग फादर, सबसे इंपॉर्टेंट ड्राफ्टिंग कमिटी के चेयरपर्सन, उन्होंने एक बात कही थी कि इंडिया में जो डेमोक्रेसी है, जो कॉन्स्टिट्यूशन जो डेमोक्रेसी दे रही है, वो एक पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है। और पॉलिटिकल डेमोक्रेसी तब तक नहीं सरवाइव कर सकती है जब तक उसके बेस पे सोशल डेमोक्रेसी हो। कहने का मतलब है कि जब तक सोसाइटी में लोग एक दूसरे के साथ डेमोक्रेटिक नहीं होंगे, तब तक एक पूरा देश, वो डेमोक्रेसी है भी वहां पे तो वो मैटर नहीं करेगा। इसका मैं छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। एक कभी का केस है, मुझे ईयर नहीं याद, जैसे कि हम बात करते हैं कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है, यानी 18 साल से ऊपर का कोई सा भी इंसान वोट देने के लिए एलिजिबल है। लेकिन एक केस स्टडी है, एक पर्टिकुलर गांव में एक बार इलेक्शंस हो रहे थे, वहां पे इलेक्शन के बूथ पे जो ऑफिसर्स थे वो भी ऑफ कोर्स सेम उसी स्टेट के रहे होंगे, और जो लोग वहां जा रहे थे उन्होंने उस इलेक्शन से बॉयकॉट कर दिया। इस वजह से क्योंकि उनसे पहले एक सो कॉल्ड लोअर कास्ट का पर्सन वोट कास्ट करके निकल रहा था वहां से, इस वजह से उन्होंने बॉयकॉट कर दिया इलेक्शंस, ऑफिसर्स ने भी एंड लोगों ने भी। तो डॉक्टर अंबेडकर की बात वहां पे बहुत रिलेटेबल लगती है कि पॉलिटिकल डेमोक्रेसी तो है, उस दोनों लोगों के पास जो है सो वोटर आईडी कार्ड था, लेकिन जब तक सोसाइटी ये नहीं समझेगी कि ये हम एक हैं, हम कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, तब तक ये पॉलिटिकल डेमोक्रेसी कितनी भी बड़ी हो जाए, जब तक सोशल डेमोक्रेसी नहीं रहेगी ये सक्सेसफुल नहीं होगा। तो ये डॉक्टर अंबेडकर ने बोला था। उसी कंसेप्ट से एक कंसेप्ट निकल के आता है, यूनियन ऑफ ट्रिनिटी। उनके अकॉर्डिंग, डॉक्टर अंबेडकर के अकॉर्डिंग, तीन कंसेप्ट हैं, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी। ये तीन जो हैं ये तीनों एक साथ रहेंगे,
इन लिबर्टी और इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, इन तीनों का मतलब हम आगे देखेंगे, ये तीनों हमेशा एक साथ रहेंगे तभी एग्जिस्ट करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि लिबर्टी है लेकिन इक्वालिटी नहीं है, इक्वालिटी है लेकिन लिबर्टी नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता। अभी हम आगे सब देखेंगे। तो ये है कंसेप्ट डेमोक्रेसी का, ठीक है। अब हम नेक्स्ट कंसेप्ट पे आते हैं, रिपब्लिक। रिपब्लिक एक छोटा सा कंसेप्ट है। रिपब्लिक यही बताता है कि जैसे कि एक डेमोक्रेसी है, एक डेमोक्रेसी में दो तरीके के हेड ऑफ द स्टेट हो सकते हैं। पहला, तो वहां का जो हेड ऑफ द स्टेट है वो इलेक्टेड होगा, और दूसरा कि वो हेरिडिटरी होगा। इलेक्टेड है तो हम बोलते हैं कि वो डेमोक्रेसी जो है सो एक रिपब्लिक डेमोक्रेसी है, अगर हेरिडिटरी है तो वो मोनार्की होती है। एग्जाम्पल यूके, वहां पे देखा अभी क्वीन थी, अभी किंग है। सिमिलरली रिपब्लिक कैसे है, इंडिया, क्योंकि हमारा जो हेड ऑफ द स्टेट है वो कौन है, हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट, हमारी ऑनरेबल प्रेसिडेंट है जो एक इलेक्टेड है, तो हम एक रिपब्लिक है, करेक्ट। तो रिपब्लिक यही बताता है कि आपके जो हेड ऑफ द स्टेट है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक फिक्स्ड पीरियड के लिए इलेक्ट होते हैं, वो हेरिडिटरी नहीं है। ये दो चीजें और बताता है। पहली चीज तो ये कि पॉलिटिकल सॉवरेनिटी तो लोगों के पास ही है, क्योंकि आपका जो सबसे एपेक्स पोस्ट है ऑनरेबल प्रेसिडेंट का, वो आपका सबसे कंट्री का सबसे ऊंचा पद है, उस पद पे भी इलेक्ट होने के लिए वोट कौन करेगा, तो एक तरीके से लोग ही करेंगे। ऑफ कोर्स इंडिया में डायरेक्टली नहीं करते, इनडायरेक्टली करते हैं, हम पढ़ेंगे आगे कि इंडिया में प्रेसिडेंट के इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, बट इनडायरेक्ट भी तो लोग ही कर रहे हैं। तो पहली चीज तो ये हो गई, और दूसरी चीज ये बताती है कि यहां पे कोई प्रिविलेज्ड क्लास नहीं है, जैसे कि यूएस यूके में क्वीन है, एक फैमिली है, उसी के लोग बनेंगे, तो हमारे यहां ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे यहां कोई प्रिविलेज्ड क्लास नहीं है, हमारे यहां सब जो है सो बराबर है, कोई भेदभाव नहीं है, कोई भी प्रेसिडेंट बन सकता है, राइट। तो ये चीज बताता है। तो रिपब्लिक यही है, इसमें रिपब्लिक में कुछ ज्यादा और नहीं है, ठीक है। अब हम आते हैं, हमने नेचर ऑफ इंडियन स्टेट को कंप्लीट कर लिया है, अब हम बात करेंगे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ऑब्जेक्टिव ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मतलब ये कॉन्स्टिट्यूशन क्या देना चाह रहा है लोगों को। तो सबसे पहली चीज जो देनी चाह रही है वो जस्टिस देना चाह रहा है। एक फिर से मैं वैल्यू एडिशन आप लोगों को बता दूं, एक बहुत बड़े मॉडर्न टाइम्स के सबसे बड़े पॉलिटिकल साइंस के स्कॉलर में से एक, उनका नाम है जॉन रॉल्स। जॉन रॉल्स ने एक बात कही थी, आप ये लिख लेना कहीं पे, कहीं आंसर राइटिंग वगैरह में काम आ जाए, एसे वगैरह में, दैट जस्टिस इज द फर्स्ट वर्च्यू ऑफ एनी सोसाइटी। ये जॉन रॉल्स ने कही थी। ये कहा है, इसका मतलब हुआ कि अगर किसी सोसाइटी को बनाना है ना, तो सबसे पहली चीज, सबसे पहली क्वालिटी जो चाहिए सोसाइटी में, वो चाहिए जस्टिस। अगर उस सोसाइटी में जस्टिस ही नहीं है, तो उस सोसाइटी में आप कुछ भी कर लो, दूसरी कोई सी भी वर्च्यू एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी। तो सबसे पहली सोसाइटी अगर एग्जिस्ट करानी है तो सबसे पहली चीज चाहिए वो जस्टिस है। तो ये है इसका इंपॉर्टेंस। इंडियन प्रियम्बल में जस्टिस जो दिया हुआ है वो तीन तरीके के जस्टिस दी गई है, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल। किसी भी कीमत पे इंडिया में जो ये जो हम कोर्ट से रिलेट कर देते हैं जस्टिस को, कोर्ट्स से, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट से जो जस्टिस को रिलेट कर देते हैं, इंडियन प्रियम्बल उससे कहीं ज्यादा बड़ी जस्टिस की बात करता है। ये सोशल लेवल पे जस्टिस की बात करता है, ये इकोनॉमिक लेवल पे जस्टिस की बात करता है, ये पॉलिटिकल लेवल पे जस्टिस की बात करता है, करेक्ट। तो अगर हम कंसेप्ट समझे जस्टिस का, तो ये जस्टिस का कंसेप्ट ये है कि आप एक इंडिविजुअल हो, आपके पास इस कंट्री में कुछ राइट्स हैं, आपके पास कुछ फ्रीडम्स हैं, आप उस फ्रीडम का यूज करते हुए जो सोसाइटी है, जो समाज है, जो बाकी लोग हैं, आप उन राइट्स का यूज करते हुए किसी भी तरीके से इन लोगों का वेलफेयर पे इंपैक्ट नहीं करोगे। You will not impact the welfare of the society. कैसे? अपने rights और freedoms का use करते हुए।
आपके पास राइट है कि आप मूव कर सकते हो कहीं भी, आप मूव करोगे, बट अगर कोविड पैंडेमिक लगा हुआ है और पैंडेमिक में आपका मूव करने की वजह से शायद वायरस स्प्रेड हो सकता है और उसकी वजह से सरकार लॉकडाउन लगाती है, तो आपका राइट है मूव करने का, लेकिन उसमें रिस्ट्रिक्शन है क्योंकि आपके मूवमेंट से जो है सो बाकी सोसाइटी का वेलफेयर अफेक्ट होगा। तो इस वजह से ये जो एक कंसाइलमेंट है आपके अपने कंडक्ट और समाज के हित में, इस जो अग्रीमेंट है, इस अग्रीमेंट को जस्टिस बोलते हैं। ठीक है, तो तीन तरीके की जस्टिस की बात हुई, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल। सोशल जस्टिस क्या बात करता है कि समाज में सबका इक्वल हिस्सेदारी हो, इक्वल ट्रीटमेंट हो, किसी को स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं हो, किसी को किसी पर्टिकुलर सेक्शन को कि इस सेक्शन को बेनिफिट दी जाएगी उस सेक्शन को नहीं दी जाएगी, ऐसा नहीं हो, सब बराबर हो। जो बैकवर्ड, सो कॉल्ड बैकवर्ड क्लासेस हैं, जिनके पास किसी भी तरीके के रिसोर्सेज की कमी है, उनकी कंडीशंस में इम्प्रूवमेंट हो ताकि वो भी आपके बराबर आ सकें और सेम अपॉर्चुनिटी के लिए फाइट कर सकें। तो ये सोशल जस्टिस है। फिर हम बात करते हैं इकोनॉमिक जस्टिस की, यानी इकोनॉमिक फैक्टर्स के बेसिस पे लोगों के बीच में भेदभाव ना हो। सॉरी, जो भी इनइक्वालिटीज हैं, कोई एक किसी एक इंसान के पास 4 लाख करोड़ हैं और किसी एक इंसान के पास 4 रुपए के लिए उसको सुबह से शाम करना पड़ रहा है, तो ये इनइक्वालिटी मिनिमाइज हो, इसीलिए इस 4 लाख वाले से ज्यादा टैक्स लिया जाता है, इस 4 रुपए वाले से टैक्स नहीं लिया जाता है, प्रोग्रेसिव टैक्सेशन बोलते हैं इसको, तो ये इनइक्वालिटी कम की जाए, तो ये इकोनॉमिक जस्टिस होगा। फिर पॉलिटिकल जस्टिस, यानी पॉलिटिकल राइट्स बराबर होने चाहिए, हर 18 साल से ऊपर का इंसान वोट दे सकता है, इक्वल एक्सेस टू ऑल पॉलिटिकल ऑफिसेस, आपके पास इक्वल, सबके पास समान, अगर आपके आप किसी गांव में रहते हैं वहां के पंचायत ऑफिस में आपको जाना है, तो पंचायत ऑफिस में ये ना हो कि नहीं नहीं पंचायत ऑफिस में तो सिर्फ वही लोग आएंगे या सिर्फ पुरुष आएंगे, महिलाएं नहीं आएंगी, इस कास्ट के लोग आएंगे उस कास्ट के लोग नहीं आएंगे, तो ये सब नहीं हो, हर ऑफिस का सबको बराबर का एक्सेस मिले, सबकी सरकार में इक्वल वॉइस हो, एटलीस्ट हर कम्युनिटी का एक लीडर, कम्युनिटी इन द सेंस कि बहुत ट्राइब्स हैं, बहुत सारे हिंटरलैंड में रहते हैं लोग, उन सब का एक रिप्रेजेंटेशन सरकार में हो ताकि उनकी बात को रखी जा सके स्टेट लेवल पे और नेशनल लेवल पे, उनके प्रॉब्लम्स का हल मिले। अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तो कहा जाता है कि पॉलिटिकल जस्टिस है। तो इंडियन प्रीएम्बल ये एस्पायर करता है कि हम अपने लोगों को सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल तीनों तरीके की जस्टिस दें। तो ये है बात, एक ये छोटा सा फैक्ट कि जस्टिस का कंसेप्ट इंडियन प्रीएम्बल में रशियन रिवॉल्यूशन से आया, तो ये चीज है। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव पे जाते हैं जो कि है लिबर्टी, बहुत इंपॉर्टेंट है। लिबर्टी के दो डिमेंशन होते हैं, पहला डिमेंशन और दूसरा डिमेंशन। पहला डिमेंशन होता है लिबर्टी एज पॉजिटिव एंड दूसरा होता है लिबर्टी एज नेगेटिव। लिबर्टी जो है, पॉजिटिव लिबर्टी ये कहती है कि सभी के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी हो, और नेगेटिव लिबर्टी ये कहती है कि किसी पे भी कोई रिस्ट्रेन नहीं हो। दोनों में डिफरेंस ये है कि ये कहता है नेगेटिव लिबर्टी कि ये आदमी ए है, ये एक फीमेल बी है, ये एक मेल सी है, ये एक फीमेल डी है, इन चारों को जो भी करना है वो ये करने के लिए अलाउड है, ये करने के लिए एलिजिबल है, ये करें, इस पे कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगेगा, नो रिस्ट्रिक्शन। अगर ऐसा है इसका मतलब ये लिबर्टी है। ठीक है, पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी ये बात कहता है कि लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी दो तुम, तभी तो वो अपने राइट्स को यूज कर पाएंगे। अगर मैं कह दूं कि 4 लोग हैं एक एग्जाम में बैठने वाले हैं और मैंने बोला कि इन चारों के लिए एक सेम एग्जाम होगा, एक ही क्वेश्चन पेपर होगा, इस एग्जाम को जो पास करेगा वो एक पर्टिकुलर जॉब उसको मिल जाएगी, अगर मैंने ये कह दिया,
तो ये तो नेगेटिव कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी के हिसाब से बिल्कुल ठीक बात है कि भाई ये चारों हैं, इनके लिए सब कुछ फेयर है, ये चारों अपने बेसिस पे, इनको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है और सब अपनी मेहनत करें, जिनमें मेरिट होगा वो जॉब ले लेगा। लेकिन पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी ये बता रहा है कि मान लो इसमें से एक ये लड़का है जो कि कॉन्वेंट एजुकेटेड है, इसको इसकी फैमिली बैकग्राउंड अच्छी थी, फॉर्चुनेटली इसको कॉन्वेंट में पढ़ने का मौका मिला, और सिमिलरली ये जो बच्चा है ये एक गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा, जहां वो भी ऐसे प्राइमरी स्कूल में पढ़ा जहां पे टीचर्स नहीं आते थे अनफॉर्चुनेटली। इसके पास तो आज के दिन में इतनी पुअर बैकग्राउंड से है कि इसके पास पेन भी नहीं है, इसके पास पेंसिल भी नहीं है, ये सब कुछ बोरो करके आया एग्जाम देने। तो क्या ये इन चारों के बीच में इक्वल अपॉर्चुनिटी एस्टैब्लिश हुई? अगर इक्वल अपॉर्चुनिटी ही एस्टैब्लिश नहीं हुई तो हम कैसे कह सकते हैं कि लिबर्टी है? तो ये मेरिट तो फ्लॉड है ना, ये और ये तो कंपीट नहीं कर सकते क्योंकि इनके बीच में क्या नहीं है, इनके बीच में लेवल प्लेइंग फील्ड है ही नहीं, ये एक जगह पे है ही नहीं। तो ये दो कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी हैं। तो हम बहुत फॉर्चुनेट हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फोर फादर्स ने ये सब कुछ इन्विजन करके हमें ये सारे बेस्ट ऑफ द ऑल वर्ल्ड्स के एस्पेक्ट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिए। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नेगेटिव एंड पॉजिटिव दोनों लिबर्टी की बात होती है। जहाँ पे ज़रूरी है वहाँ हम एब्सोल्युटली कोई रिस्ट्रेन नहीं देते हैं, और जहाँ पे हमें ज़रूरत है वहाँ हम इक्वल अपॉर्चुनिटीज देते हैं। तो ये बात होती है लिबर्टी की। ये हुआ लिबर्टी। प्रीएम्बल में जो लिबर्टी दिया है वो दिया है लिबर्टी ऑफ थॉट, एक्सप्रेशन, बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप। तो ये सारे लिबर्टी हम जब फंडामेंटल राइट्स पढ़ेंगे तो उसमें ये सारे लिबर्टीज हमें अलग अलग जगह दिखेंगे। जैसे थॉट एंड एक्सप्रेशन हमें आर्टिकल 19 में दिख जाएगा, हमें बिलीफ, फेथ, वर्शिप आर्टिकल 25 से 28 में दिख जाएगा, राइट? यही बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप, हमने सेक्युलरिज्म की बात करी थी, ये तो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में था लिबर्टी, तो उसमें तो बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप की लिबर्टी दे रखी है, यानी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लिसिटली तो सेक्युलर था ही, हमने 42nd अमेंडमेंट में बस उसको एक्सप्लिसिट कर दिया है, करेक्ट? ये भी तो सेक्युलर एस्पेक्ट ही है ना, बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप, राइट? तो ये है लिबर्टी। दूसरा, हमारे जो प्रीएम्बल ने लिबर्टी दी है फंडामेंटल राइट्स में वो एब्सोल्यूट नहीं है, एक दो को छोड़ के, जबकि क्वालिफाइड है। एब्सोल्यूट नहीं होने का मतलब है कि वो एब्सोल्यूटली नहीं लागू हो जा रही है, उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस हो सकते हैं, उसके कुछ एक्सेप्शंस हो सकते हैं। तो ये बात कही गई है। तो ये है हमारा लिबर्टी का कॉन्सेप्ट, राइट? अब हम आगे अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं। एक बात कही जाती है कि लिबर्टी विदाउट इक्वालिटी इज शैम, मतलब कुछ नहीं है ये। अगर आप कह रहे हो कि लिबर्टी है और इक्वालिटी नहीं है, या फिर वाइस वर्सा, तो वो दोनों ही कुछ नहीं है। इसको मैं एक एग्जांपल से समझाऊंगा। इसीलिए लिबर्टी के जस्ट बाद हमारे प्रीएम्बल में इक्वालिटी दी गई है। कोई सी भी चीज रैंडमली नहीं है। अगर आपको लगता है कि रैंडमली उनको जो मन किया उन्होंने लिख दिया कि अच्छा अभी लिबर्टी लिखने का मन है लिबर्टी लिख दो, फिर इक्वालिटी लिखने का मन है इक्वालिटी लिख दो, तो ऐसा नहीं है। सब कुछ का एक रीजन है, सब कुछ का एक पर्पस है। तो होता क्या है, इक्वालिटी का मतलब क्या होता है? एब्सेंस ऑफ अ स्पेशल प्रिविलेज। कि किसी के पास कोई प्रिविलेज नहीं है, सब बराबर हैं, सबके पास बराबर अपॉर्चुनिटी है, हर तरीके के इंडिविजुअल के पास। कौन प्रीएम्बल जो इक्वालिटी की बात करता है वो बोलता है कि सबका स्टेटस बराबर हो और सबको अपॉर्चुनिटी बराबर मिले। तो ये तो बात है इक्वालिटी की सिंपल में। जो मेन समझने की चीज है वो है कि लिबर्टी और इक्वालिटी में क्या कनेक्शन है। अब आप एक चीज समझो, लिबर्टी में हमने क्या बात करी कि आपके पास नो रिस्ट्रिक्शंस होने चाहिए, यानी मेरिट जिसके पास है वो अपने आप अच्छा कर लेगा, जिसके पास मेरिट नहीं है वो फेल कर जाएगा, जिसके पास मेरिट है वो पास करेगा, जिसके पास मेरिट नहीं है वो फेल करेगा। लेकिन इक्वालिटी ये बोलता है कि ये जो तुम कंपटीशन करा रहे हो कि मेरिट है या मेरिट नहीं है, यहां तक आने के लिए क्या लोग बराबर हैं? तो इक्वालिटी ये बोलता है कि जब तक सभी के पास बेसिक नेसेसिटीज
सिमिलर नहीं है, जब तक लोगों के कंडीशन सिमिलर नहीं है, तब तक तो ये लिबर्टी का कोई पर्पस ही नहीं है। अगर आप ये, जैसे कि हमने पिछले एग्जाम्पल में देखा था कि ये पांच बच्चे थे, ये चार बच्चे थे, इसमें से ये कॉन्वेंट एजुकेटेड था, ये गवर्नमेंट एजुकेटेड था, अगर हमने ऐसे ही कॉम्पिटिशन कराई तब तो हर बार वो कॉन्वेंट एजुकेटेड जो हैं वही पास करेंगे। अगर आप ऐसे कंडीशन में, अगर आप बिना इक्वालिटी के, ध्यान से समझिएगा इस चीज को, अगर आप बिना इक्वालिटी के लिबर्टी रखोगे तो वो क्या करेगा, वो रिच को रिचर बनाएगा, क्योंकि पुअर के पास तो अपॉर्चुनिटी ही नहीं दी आपने। तो लिबर्टी अगर है और इक्वालिटी नहीं है तो यानी कुछ भी नहीं है। सिमिलरली अगर इक्वालिटी है और लिबर्टी नहीं है तो होगा क्या कि कम्युनिज्म जैसी चीज आ जाएगी, जहां पे स्टेट ने बोल दिया कि भाई साहब ये 100 रुपीज है टोटल रिसोर्सेज और सबको इक्वालिटी पूरी है हमारे यहां, तो हमने सबको बराबर बराबर बांट दिया, किसी को कोई अंतर नहीं, हमारे यहां इक्वालिटी है। तो इससे होगा क्या कि हो सकता है कि ये जो ए है, ये मान लो बी है, ये सी है, ये डी है और ये ई है, हो सकता है कि ए जो हो वो बहुत ज्यादा टैलेंटेड हो। अगर आपने इसको ये रुपीज दिए हैं बराबर बांट के, तो हो सकता है अगर आप इसको लिबर्टी देते तो ये बहुत बेनिफिट करता अपने लिए भी और देश के लिए भी। सिमिलरली हो सकता है कि जो ई है वो इस रिसोर्स का यूज नहीं कर पा रहा उतने अच्छे से। तो होगा क्या कि जहां इक्वालिटी होगी और लिबर्टी नहीं होगी, वहां पे ऐसा होगा कि वहां पे मेरिट का कदर नहीं होगा, वहां पे टैलेंट का कदर नहीं होगा, और वहां पे एक सोसाइटी में स्टैग्नेंसी आ जाएगी, सोसाइटी ग्रो नहीं कर पाएगी। यही चीज हुआ यूएसएसआर के साथ, जहां इस तरीके की चीजें बहुत ऊपर हो गई। ऑफकोर्स कोल्ड वॉर का भी रोल था, लेकिन ये बहुत बड़ा रोल था जिसकी वजह से कोलैप्स हो गया। रादर इंडिया में भी हम बहुत ज्यादा नहीं करते थे कि हम टैलेंट और मेरिट को सही सपोर्ट नहीं करते थे। 1991 में हमारी इकोनॉमी भी ऑन द ब्रिंक ऑफ कोलैप्स थी, तो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए बाद में, तब जा करके हम स्टेबल हुए, फिर हमने बोला कि प्राइवेट प्लेयर्स भी आएंगे और सारी चीजें हैं, ये इकोनॉमी में आप पढ़ेंगे। तो ये रिलेशन है लिबर्टी और इक्वालिटी के बीच में, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने लास्ट ऑब्जेक्टिव पे। हमारा लास्ट ऑब्जेक्टिव है फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी का मतलब होता है अ सेंस ऑफ ब्रदरहुड। सबसे क्रूशियल चीज जो हमें समझनी है वो ये समझनी है कि इंडिया में मल्टीपल रेसेस, मल्टीपल लैंग्वेजेस, मल्टीपल रिलीजन, मल्टीपल कास्ट, इंडिया इज ए लैंड ऑफ दीज। हमारे यहां सब कुछ मल्टीपल में है, हमारे यहाँ हर कुछ किलोमीटर के बाद जो है सो लैंग्वेज चेंज हो जाता है, डायलेक्ट चेंज हो जाता है, फूड टेस्ट चेंज हो जाता है, कल्चर चेंज हो जाता है। तो इंडिया इतना डाइवर्स नेशन होने के बाद, अगर इंडिया में सबसे इंपॉर्टेंट वैल्यू की जरूरत है तो वो है फ्रेटर्निटी, अ सेंस ऑफ ब्रदरहुड, एक सेंस दैट यस We both might be different in race, language, religion, caste, culture, everything, but we all are Indian. When Neeraj Chopra wins gold, nobody asks कि किस स्टेट से belong करता है, क्या लैंग्वेज बोलता है। A guy sitting in Arunachal, a guy sitting in Tamil Nadu, a girl sitting in Gujarat, they all celebrate ये बोल के कि हमें एक गोल्ड मिल गया, हमें ये, हमें का जो फीलिंग है, this is the feeling of fraternity, that belongingness, that oneness,
इज फ्रेटर्निटी। इसका एक बहुत बड़ा कारण है इंडिया का सिंगल सिटीजनशिप। आप कहीं भी किसी भी स्टेट से रहते हैं, अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप एक इंडियन हैं, आपके पास स्टेट की सिटीजनशिप नहीं है। फंडामेंटल ड्यूटीज में भी ऐसे प्रोविजंस हैं जो ये बोलते हैं कि आपको ब्रदरहुड दिखाना है, यू हैव टू डेवलप द कॉमन सेंस ऑफ ब्रदरहुड टुवर्ड्स ईच अदर। फ्रेटर्निटी जो हमारे प्रियम्बल में दिया हुआ है उसमें दो चीजों की बात की गई है। एक है डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल, कि ये फ्रेटर्निटी ऐसी हो कि आप किसी दूसरे ह्यूमन बीइंग को जब ट्रीट करें तो वो ऐसे ट्रीट करें कि आप माने कि वो एक बहुत सेक्रेड इंडिविजुअल है, बहुत पवित्र इंडिविजुअल है। आप उसकी डिग्निटी को कभी हार्म मत करना, नेवर हार्म द डिग्निटी ऑफ एनीबॉडी। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है, ये हमारा प्रियम्बल कह रहा है कि फ्रेटर्निटी होने का सबसे पहला एस्पेक्ट है कि आप किसी भी इंडिविजुअल की डिग्निटी को रिस्पेक्ट करो, और उसके बाद आप अपने देश की यूनिटी एंड इंटीग्रिटी को रिस्पेक्ट करो। अब आप एक बात समझो, अगर हम सब फ्रेटर्निटी को अच्छे से अगर अडॉप्ट कर लेते हैं तो हम क्या करेंगे कि हम दूसरे लोगों के साथ उनकी डिग्निटी का रिस्पेक्ट करेंगे, तो हमारे सोसाइटल रिलेशंस अच्छे होंगे, साथ ही साथ हम अपने नेशन को, नेशन की यूनिटी एंड इंटीग्रिटी के लिए भी बहुत एक्टिव रहेंगे, जिससे हमारे कंट्री में जो प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि सेसेशन की प्रॉब्लम है, बहुत जगह डिमांड जाते हैं कि हमें अलग मूवमेंट बनाना है, हमें अलग देश बनाना है, हमारे देश में कम्युनलिज्म की प्रॉब्लम है, धर्म के बेसिस पे झगड़े होते हैं, हमारे देश में रीजनलिज्म की दिक्कत है कि स्टेट्स के बीच में लड़ाई हो जाती है, महाराष्ट्र में बहुत होता है, अभी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में हो रहा था। तो ये सारी जो फीलिंग्स हैं, ये फीलिंग्स भी खत्म होंगी, तो ये इतनी इंपॉर्टेंट वैल्यू है कि लोगों का रिलेशन भी अच्छा होगा एक दूसरे से और देश तो बढ़िया होगा ही। एक बात आप ध्यान रखना कि इसमें जो ये इंटेग्रिटी वर्ड है प्रियम्बल में, ये 42nd अमेंडमेंट एक्ट ने ऐड किया था, ठीक है। तो ये है हमारा सारा ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो ये हमारा पूरा प्रियम्बल था, हमने पूरे प्रियम्बल को पढ़ लिया, उसके टेक्स्ट के एक एक वर्ड को समझ गए। अब हम प्रियम्बल का स्टेटस समझ लेते हैं कि हमारा प्रियम्बल कहाँ खड़ा है, क्या स्टेटस है इसका। तो दो डिबेट है इसमें, पहला डिबेट है कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं है, और दूसरा डिबेट है कि क्या प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है। आई नो कि ये अमेंड किया जा सकता है या नहीं जा सकता है, ये बहुत फुलिश क्वेश्चन है, क्योंकि हमने 42nd अमेंडमेंट एक्ट इतनी बार पढ़ा है, तो भाई अगर 42nd अमेंडमेंट एक्ट है तो इसका मतलब अमेंड तो किया जा ही सकता है। बट हमें एक चीज जाननी है उसके बारे में, हुआ क्या कि कॉन्स्टिट्यूशन जब बना तो उसके बाद हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन लागू हो गया, प्रियम्बल लागू हो गया, सबसे पहले सारा कॉन्स्टिट्यूशन बना और उस कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के बेसिस पे सबसे लास्ट में प्रियम्बल बना था। जब ये हुआ उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत सारे केसेस आने लगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ही कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रेटर है, यही कस्टोडियन है कॉन्स्टिट्यूशन की। तो जब केसेस आते थे तो उसमें जो ऑनरेबल जजेस हैं वो जजेस प्रियम्बल को रेफर करते थे टू इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस। जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस दिए हुए हैं, अगर उनमें कभी डाउट है तो वो एक बार प्रियम्बल पढ़ते थे और फिर सोचते थे कि नहीं यार ऐसे नहीं होगा, प्रियम्बल तो कह रही है कि हमें ये ऑब्जेक्टिव देना है, तो इसका मत, तो प्रियम्बल को एज अ गाइडिंग लाइट की तरह यूज किया जाता था इंटरप्रेट करते समय। तो ये भी सवाल आता था कि प्रियम्बल क्या कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं है। तो एक बेरुबारी यूनियन केस हुआ, इसने सिंपली यही बोला कि प्रियम्बल नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट, बट इसका सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है क्योंकि इसके बेसिस पे ये एक गाइडिंग लाइट की तरह काम करता है जजमेंट देने में, तो सिग्निफिकेंस बहुत है, हम रिकग्नाइज करते हैं इसकी सिग्निफिकेंस, लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। लेकिन इंडिया का सबसे फेमस केस केशवानंदा भारती केस 1973, केशवानंदा भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला, इस केस में यह बोला गया कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का इंटीग्रल पार्ट है। कोई ये नहीं कह सकता है कि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट ये नहीं है, ये एक इंटीग्रल पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, और कॉन्स्टिट्यूशन को जब पढ़ा जाएगा, उसको जो इंटरप्रेट किया जाएगा, तो उस लाइट में किया जाएगा जिस लाइट को प्रियम्बल ने सेट किया है,
कि वी द पीपल ऑफ इंडिया वी हैव सॉलेमली रिजॉल्व टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया इनटू अ सॉवरेन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिक, देन उसी लाइट में हम इसको इंटरप्रेट करेंगे. तो ये एक बहुत इंटीग्रल पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है. उसके बाद आता है एक डिबेट अमेंडेबिलिटी का. तो सिमिलरली अमेंडेबिलिटी की भी बात यही हुई, केशवानंदा भारती जजमेंट ही वो थी जिसने बोला कि अमेंड प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है. बस एक चीज ध्यान रखनी है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ बेसिक फीचर्स हैं, ये बेसिक फीचर्स क्या होते हैं ये हम आगे पढ़ेंगे बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन में. कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ बेसिक फीचर्स हैं जो कि ये डॉक्ट्रिन इसी जजमेंट ने दी थी कि कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ ऐसे कॉम्पोनेंट्स हैं, बेसिक स्ट्रक्चर है जिसको अमेंड नहीं किया जा सकता है अंडर आर्टिकल 368. अंडर आर्टिकल 368 कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ ऐसे पार्ट्स हैं जिनको अमेंड पार्लियामेंट नहीं कर सकती है. तो केशवानंदा भारती जजमेंट ने प्रियम्बल के बारे में भी यही बात कही कि प्रियम्बल अमेंड हो सकता है तब तक जब तक कॉन्स्टिट्यूशन के वो बेसिक फीचर्स को अमेंड नहीं कर रहा है. अगर वो बेसिक फीचर्स को अमेंड कर रहा है तो वो अमेंडमेंट को जुडिशियरी क्वेश्चन कर देगी, नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर देगी. तो ये बात है अमेंडेबिलिटी से. तो अगर मैं पूछूं कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है प्रियम्बल, जी हाँ बिल्कुल है. क्या प्रियम्बल अमेंड हो सकता है, जी बिल्कुल हो सकता है अनलेस बेसिक फीचर्स वायोलेट ना हो. तो आज तक कॉन्स्टिट्यूशन प्रियम्बल को सिर्फ एक ही बार अमेंड किया जा चुका है 42nd अमेंडमेंट 1976 में. इसी ने चार अमेंडमेंट कर दिए तो और जरूरत ही नहीं पड़ी, तो ये अमेंडमेंट हो गई है इसमें. तो ये है बात हमारे प्रियम्बल की. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये सबसे आसान चैप्टर में से भी एक है, बट बहुत क्रिटिकल चीज़ें हैं इसमें कुछ. तो वो आई होप कि मैंने ट्राई करा है कि वो सारी चीज़ें जाएं. एक बार आप, मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि ये टेक्स्ट आप ज़रूर याद कर लें इसे. ये टेक्स्ट बहुत मुश्किल नहीं है, याद हो जाएगा एक दो बार में. ये टेक्स्ट आप ज़रूर याद रखें क्योंकि ये ही है आपका आइडेंटिटी कार्ड. जिस कॉन्स्टिट्यूशन पे हम सब बहुत फख्र करते हैं वही कॉन्स्टिट्यूशन का आईडी कार्ड यही है. तो ये एक एस्पिरेंट को तो याद होना चाहिए. तो ये याद होनी चाहिए. इससे एमसीक्यू जो फेमसली बनते हैं वो यही बनते हैं कि 42nd अमेंडमेंट एक्ट ने क्या क्या ऐड किया, ये मैंने बता दिया है सब आपको. आप खुद से रिकॉल करना, एक्टिव मेमोरी बनेगी. एंड दिस इज ऑल अबाउट द प्रियम्बल. आई होप दिस वॉज nice and thank you. So we'll meet in the next lecture. Thank you so much.